इस दुनिया में बहुत से कम लोग हैं जो अपनी गलतियां सुनने की हिम्मत रखते हैं, लेकिन तारीफ सब सुन सकते हैं। तो यदि आपको कोई काम अपने तरीके से करवाना हो या सामने वाले को उसकी गलती बतानी हो, तो सीधे गलती बताने के पहले उसकी दिल खोल के तारीफ करो। और जब वो तुम्हारी तारीफ सुन के शर्माने लगे, तब आप उससे ये कहो कि अगर आप इसके बदले उसे इस तरीके से करोगे तो शायद और अच्छा लगेगा। अब यहां उसके दिमाग में ये सिग्नल जाता है कि मुझे और तारीफ मिलेगी अगर मैं इसके बताने के तरीके से करूंगा तो। और वो तुम्हारी बातों को क्रिटिसिज्म नहीं समझेगा, बल्कि इंप्रूवमेंट का सजेशन समझेगा और काम तुम्हारे तरीके से होगा। और ये वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो